अरे अरे बेटा ध्यान से, वो देख गाड़ी आ रहा है, साइड हो जा। ये देख बंटी, ये कार पापा ने मेरे लिए खरीदा है, तू क्या कचरा साइकिल में घूम रहा है? अरे बेटा ये कार नया नहीं है, ये बस नया लोगो लगा दिया है। चल बेटा। यार ये अमीर घर की बच्ची मेरे ही सामने मेरे बच्ची का मजाक उड़ाएगा, मुझे ये अच्छा नहीं लगता। बेटा मुझे माफ कर देना, भले ही मैं गरीब हूँ, तुम्हें एक असली कार में बैठा तो नहीं सकता, लेकिन एक लकड़ी से बना हुआ कार में जरूर बैठा सकता हूँ। यार ऊपर वाले ने उस अमीर लोगों को दौलत शोहरत तो दिया है, लेकिन किसी की खुशी बर्दाश्त करने की शक्ति नहीं दिया है। अगर आज मैंने भी अपनी बेटे को कार बना के नहीं दिया तो मेरा नाम भी रामू नहीं। दोस्तों मैं भले ही गरीब हूँ, लेकिन दिल से बहुत ही बड़ा हूँ। क्या आप इस गरीब की वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेंगे? बस एक बटन ही तो दबाना है। अरे वाह, चलो ये कार बन गई, मेरा बेटा देखकर खुश हो जाएगी। दोस्तों देखो, मेरे पापा ने रिमोट वाली कार बना